बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट हारभंगा शीत पर कलबल करुच्ची घन कुहुड़ी सेपटे आसूची पश्चिमा झड़ राज्य हो पारे प्रबल वर्षा आज बदल पाग एसबू जिला को सतर्क सूचना 17-18 को सावधान येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो रे आपण मैंने जापर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखु ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पड़ुंट आपंकर सांग साथी मान भिडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था। तेज गुरुचाप प्रभाव हेतु राज्यर उपकूल समेत पार्श्ववर्ती जिला गुड़िक घन कुहुड़ीर आस्तरण देखा मिलूँ। यार भर आसूची पश्चिमा झड़ जार प्रभाव में आसंता काली उत्तर अभ्यंतरण और तार पार्श्ववर्ती उत्तर ओडिशा रे हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु बेले किछि स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे एपटे कलबल करुच्ची कुहुड़ी सेपटे आसूची पश्चिमा झड़ हारभंगा शीत पर एवं कलबल करुच्ची कुहुड़ी पुणी आसूची पश्चिमा झड़ आसंता काली बेलू उत्तर अभ्यंतरण और तार पार्श्ववर्ती उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा हो पारे। आसंता काली 9 जिला और परदिन 6 जिले में वर्षा आशंका थिबा बेले घन कुहुड़ी 10 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे उष्म जलीय बाष्पपूर्ण सामुद्रिक वायु प्रभाव में बढ़ी राज्यर रातिर तापमात्रा कमिछि शीत सेपटे गुरुचाप प्रभाव हेतु राज्यर उपकूल समेत पार्श्ववर्ती जिला गुड़िक घन कुहुड़ीर आस्तरण देखा मिलूँ। यार भर आसूची पश्चिमा झड़ आसंता काली राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा होली सतर्क सूचना जारी कर तेज आसंता काली सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक ढेंकानाल रे हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु बेले किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। परदिन केन्दुझर बालेश्वर भद्रक जाजपुर ढेंकानाल मयूरभंज रे हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु बेले किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर तेज से आगामी 5 दिन जाए रात्र तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन होबार संभावना था बेले गुरुचाप बलय प्रभाव में आगामी 2 दिन पर्यंत उपकूल ओडिशा और पार्श्ववर्ती जिला गुड़िक घन कुहुड़ी सह हाल्का कुहुड़ी होबार संभावना रही। तेज घन कुहुड़ी मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जाजपुर ढेंकानाल जगतसिंहपुर कटक पुरी और खोर्धा येलो वार्निंग जारी कर तेज ये बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट आम चैनल सहित जोड़ी रुहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मोर रही जय जगन्नाथ।